आज ना मैं सुबह से सोच रहा था कि किस किस्म की आपके साथ रेसिपी शेयर की जाए। मेरे ज़हन में आता था कि कोई ऐसी चीज़ हो जिसमें थोड़ा-सा मसाला हो, ग्रेवी हो और मतलब उसको रोटी के साथ खाया जाए, मतलब कुछ हट के हो, यूनिक हो। लेकिन मैं चाह रहा था कि कोई मटन की कढ़ाई, बीफ की कढ़ाई या कोई चिकन कढ़ाई वगैरह ना शेयर की जाए, ना तो कोई सब्ज़ी हो, ना कोई ऐसी चीज़ हो जिसमें हमें डो गूँदनी पड़े, कुछ स्नैक्स भी ना हो। लेकिन मतलब मैं कन्फ्यूज़ था कि क्या शेयर किया जाए, तो मुझे कुछ समझ नहीं था आ रहा। तो मैं मार्केट गया हुआ था कुछ सामान वगैरह लेने के लिए और शामी कबाब बनने थे, तो उसके लिए मुझे चिकन चाहिए था। तो वहाँ पे मेरी नज़र पड़ी कलेजी पोटों के ऊपर। तो मेरे ज़हन में फ़ौरन आया कि एक तो सस्ते भी मिल जाएँगे क्योंकि चिकन काफ़ी महँगा हुआ है और इसमें हम लोग हल्का-सा मसाला बनाएँगे, ग्रेवी बनाएँगे, इसकी अच्छी-सी भुनाई करेंगे और उसको रोटी के साथ खाएँगे, जो कि बहुत मज़ा आएगा। चिकन का फ़ील भी आ जाएगा, रोटी के साथ खा भी हो जाएगी और एक हट के रेसिपी है। इतने टेस्टी बनेंगे, आप यकीन करेंगे आपने इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद जब भी बनाएँ आपको बहुत मज़ा आएगा। इसमें आपको ना तो कोई स्मेल आएगी, खाने में एक डिफरेंट टेस्ट आएगा। मतलब मैं कहता हूँ जो लोग नहीं भी खाते वो भी खाने लग जाएँगे। तो आइए फ़ौरन से रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। इसमें एक ट्विस्ट है, कलेजी किस तरीके से पकानी है उसको उसका थोड़ा डिफरेंट तरीका है, वो मैं आपको दिखाऊँगा और वो आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने कढ़ाई में आधा कप के करीब जो है वो ऑयल लेना है और हल्का सा गर्म करने के बाद आपने इसके अंदर 3 मीडियम साइज़ के जो है वो प्याज़ रफली चॉप करके ऐड कर देने हैं। वज़न की बात करें तो तकरीबन ये 200 से 220 ग्राम होंगे, मतलब 1 पाव से आपने कम ही रखने हैं। और यहाँ पे अभी आपने क्या करना है, इनको अच्छा सा फ्राई करना है। इनका कलर जो है वो आपने ऐसे गोल्डन ब्राउन रखना है, बहुत ज़्यादा आपने इसको डार्क नहीं करना। जब ऐसा अच्छा कलर आ जाए, थोड़ा-सा पानी ऐड कर दें ताकि ये मज़ीद जो है वो जले ना, मज़ीद इनका कलर जो है वो ज़्यादा डार्क ना हो जाए। और उसके बाद क्या करना है, आपने इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। मैं यहाँ पे 2 टेबलस्पून भर के ऐड कर रहा हूँ और इनको भी आपने जो है वो हल्का सा फ्राई करना है। जब इसकी खुशबू निकलने लग जाए, आपको फ़ील हो कि हाँ, तब ये तैयार है, उसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर पोटे ऐड करने हैं। तो यहाँ पे मैं कलेजी पोटे जो हैं वो 1 किलो लिए हैं, अच्छे तरीके से उनको साफ़ किया, वॉश किया। तो ये 1 किलो की रेसिपी है, आपने साफ़ किए हुए 1 किलो लेने हैं। और इसके बाद क्या है कि इसके अंदर जो है वो मैं अभी पोटे ऐड कर रहा हूँ, कलेजी हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। और पोटे मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए हैं, कलेजी थोड़ी-सी मैं कम ले रहा हूँ। तो यहाँ पे पहले आपने पोटों को जो है वो फ्राई करना है, पकाना है, क्योंकि इसको गलने के अंदर जो है वो ज़्यादा टाइम लगता है। 3 से 4 मिनट के लिए आप इनको प्याज़ों के अंदर पकाएँगे तो इनका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, आपने इनके अंदर जो है वो मसाले ऐड करने हैं। मसाले बहुत बेसिक मसाले हैं, इसमें आप तकरीबन 1 टीस्पून के करीब जो है वो नमक ऐड कर दें, 1 टीस्पून जो है वो लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दें, साथ आधा टीस्पून जो है वो हल्दी पाउडर अच्छे कलर के लिए, और थोड़ा-सा आप क्या करें, इसके अंदर ज़ीरा पाउडर ऐड करें, यही कोई आधा टीस्पून। और थोड़ा-सा आप इसके अंदर जो है वो धनिया पाउडर ऐड कर दें, तकरीबन आधा पौना टीस्पून ही काफ़ी होगा। उसके बाद एक बड़े साइज़ का टमाटर लें, वो इसमें डालें। और अब क्या करना है, आपने इसमें थोड़ा-सा सिरका डालना है, यही कोई आधा पौना टीस्पून, ठीक है? मतलब इससे ज़्यादा नहीं डालना। और अभी क्या करना है, आपने इन मसालों को जो है वो पकाना है। तो यहाँ पे भुनाई हम लोग बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, हल्का-सा इसको मिक्स करेंगे, फ्राई करेंगे। भुनाई इसकी हम लोग बाद में करेंगे, जब इसका हम लोग मसाला बनाएँगे, ग्रेवी बनाएँगे, कलेजी ऐड करने के बाद, ठीक है? अभी यहाँ पे हल्का सा इसको मिक्स किया और थोड़ा-सा पानी डालेंगे ताकि क्या करना है, पोटे जो हैं हमारे अच्छे तरीके से इसमें गल जाएँ। पानी यही कोई आप इसमें आधा कप के करीब डाल के या 1 कप डाल लें। और अभी आपने इसको मीडियम टू लो फ्लेम करके ढाँप के छोड़ देना है, जब तक कि आपके पोटे जो हैं वो गल ना जाएँ, ठीक है? तो यहाँ पे इसको कवर करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम करेंगे और छोड़ देंगे। तो देखा आपने, हम लोगों ने अभी बड़े बेसिक से मसाले डाले हैं और टमाटर डाल के इसको हल्का सा घुमाया, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, भुनाई इसकी बाद में करेंगे। और पोटे हमने पहले गला लेने हैं। कलेजी ऐड करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। और वैसे भी कलेजी को इतना टाइम लगता नहीं पकने के अंदर। अभी इसको ढाँप देंगे, यही कोई 8 से 10 मिनट के लिए। और कलेजी की तरफ चलते हैं। कलेजी के लिए आपने पैन के अंदर 1 डेढ़ टेबलस्पून जो है वो ऑयल लेके उसमें कलेजी डाल देनी है और फ्लेम आपने नॉर्मल रखनी है। यहाँ पे हमने कलेजी को फ्राई नहीं करना, जस्ट हीट देनी है। उससे क्या होगा, इसका कलर चेंज होगा और इसके अंदर से जो सारा ब्लड और पानी है गंदा, वो सारा निकल जाएगा। आपको मैं दिखाता हूँ, अभी आप ये देखें, ये जो सारा पानी निकला हुआ है, इसी की वजह से स्मेल आती है और क्या भारी फील होता है खाने के बाद। तो ये आपने सारा वेस्ट कर देना है। उसके बाद क्या करना है, आपने कलेजी को अच्छे तरीके से वॉश करके फिर हम लोग इसको पोटों के साथ पकाएंगे, ठीक है? तो यहाँ पे आपने इसको धो लेना है और फिर चलते हैं आगे। कलेजी आपने देख ली, इसको हमने 1-2 टेबलस्पून के अंदर जो है वो हल्का सा पकाया है, फ्राई नहीं किया, जस्ट हीट देनी है कि इसका पानी, इसका ब्लड वगैरह निकल जाए और वो पानी वेस्ट आपने कर देना है, ठीक है? इसके साथ क्या होगा कि स्मेल भी नहीं आएगी और आपको खाने के बाद भारी फील भी नहीं होगा। तो अभी क्या करना है, इसको हम लोगों ने वॉश करना है और फिर हम इसको ऐड करेंगे पोटों के अंदर।
तो यहाँ पे देखें जी, ऑलमोस्ट जो पोटे हैं वो हमारे गल चुके हैं और बड़ा बेहतरीन सा आपको यहाँ पे मसाला नज़र आ रहा है। लेकिन अभी ये ग्रेवी हमारी तैयार नहीं हुई। अभी क्या करना है, आपने इसकी जो है वो हल्की सी भुनाई करनी है। तो यहाँ पे पहले इसको मिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे कितनी बेहतरीन इसकी लुक नज़र आ रही है। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर जो है वो कलेजी ऐड करनी, जो अभी हमने साफ़ की है वो इसमें वॉश करके आपने डाल देनी है, ठीक है। कलेजी मैं थोड़ी कम इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ी कलेजी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे तकरीबन आधा कप के करीब जो है वो इसमें दही ऐड कर देंगे। और अब क्या करना है, आपने इसको मिक्स करना है और आपने इसकी अच्छी बुनाई करनी है ताकि दही भी हमारा कच्चा फील ना हो और बड़ा अच्छा हमारा यहाँ पे मसाला बने और जो मसाले ऐड किए थे वो भी बेहतरीन से भुन जाए, ताकि एक ज़बरदस्ती हमारी मसालेदार जो है वो कलेजी बन सके। तो अभी देखें यहाँ पे आपको बड़ा अच्छा ग्रेवी नज़र आ रही है, लेकिन ये ग्रेवी नहीं है जो हम बनाना चाह रहे हैं, ये मसाला है, थोड़ा सा ये ड्राई होगा। नीचे तेज़ मैंने फ्लेम की हुई है और उसके साथ साथ हम लोग इसके अंदर जो है वो हरी मिर्च ऐड कर देंगे। यही कोई 2 हरी मिर्चें आप इसमें डाल दें। और अब क्या करना है, आपने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, यही कोई आधा कप के करीब, ठीक है। अब इसको आप मिक्स करेंगे, इसके साथ आपका फाइनल जो है वो मसाला, फाइनल ग्रेवी आपकी तैयार होगी। लेकिन यहाँ पे आपने क्या करना है, इसको अगेन 3 से 4 मिनट या मैक्सिमम 5 मिनट के लिए ढाँप देना है। तो अच्छे तरीके से हमने इसको पकाया, इसकी बेहतरीन सी भुनाई की। अब क्या करना है, इसको हम लोगों ने ऐसे ही कोई 3 से 4 मिनट के लिए ढाँप के रखा है, थोड़ा सा पानी डाल के, ताकि इसमें हल्की सी ग्रेवी बन जाए। और इससे ज़्यादा आपने इसको कवर नहीं करना, बस मीडियम सी फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए। 5 मिनट के बाद देखें तो बहुत ही बेहतरीन सी हमारी ग्रेवी भी आपको नज़र आ रही है और हमारा जो कलेजी पोटे की रेसिपी है वो बड़ी ज़बरदस्त तैयार हो गई है। इसके ऊपर आप यहाँ पे लास्ट में धनिया ऐड करें, साथ थोड़े से अदरक के स्लाइसेस ऐड करें और मैं कहता हूँ एक बेहतरीन मसालेदार जायकेदार ग्रेवी वाली जो है रेसिपी कंप्लीट है। कलेजी पोटे आपके तैयार हो चुके हैं। इतने मज़ेदार कलेजी पोटे आपने शायद पहले ना खाए हों और ना ही बनाए होंगे। ये रेसिपी कमाल की रेसिपी है। इसको बनाने से आप चिकन मटन वगैरह भी भूल सकते हैं, क्योंकि ये इतनी ज़बरदस्त बनी है। इसमें किसी किस्म की आपको स्मेल नहीं आएगी, क्योंकि बड़े अच्छे तरीके से वॉश करके हमने कलेजी पोटे तैयार किए हैं। और इसी के साथ हमारी आज की जो रेसिपी है मज़ेदार सी कंप्लीट हो गई है। तो जैसे जी आज की हमारी कलेजी पोटे की रेसिपी देखें, बहुत ही बेहतरीन बना है, बड़ी अच्छी ग्रेवी है, मसाला है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बहुत